एक दिन मैंने नोटिस किया कि वॉश के बाद भी कपड़ों में अजीब सी स्मेल आ रही है और कपड़े क्लीन भी नहीं लग रहे हैं। और फिर मुझे मिला डिकैल्सीफर वॉशिंग मशीन क्लीनर एंड डिकैल्सीफर वॉशिंग मशीन लॉन्ड्री बॉल्स। मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा था कि प्रॉब्लम कपड़ों में है या वॉशिंग मशीन में। सबसे पहले मैंने डिकैल्सीफर वॉशिंग मशीन क्लीनर यूज किया। एक ही वॉश में वॉशिंग मशीन एकदम क्लीन हो गई और अंदर की डर्ट, रेसिड्यूज एंड बैड स्मेल बिल्कुल गायब। उसके बाद रेगुलर वॉशिंग मशीन के लिए मैंने डिकैल्सीफर लॉन्ड्री बॉल्स का यूज करना स्टार्ट किया। इन लॉन्ड्री बॉल्स की हेल्प से कपड़े बिल्कुल क्लीन, सॉफ्ट एंड खुशबूदार हो गए और स्मेल वाली प्रॉब्लम तो पूरी तरह से सॉल्व हो गई। तो अब क्लीन कपड़े एंड फ्रेश वॉशिंग मशीन का सीक्रेट है डिकैल्सीफर।